आपने वाक़ई कभी सोचा है कि आपको हिचकी या हिकअप क्यों अचानक से शुरू हो जाते हैं? क्या आपको वाक़ई कोई याद कर रहा होता है? दरअसल जब आपको हिचकी आती है तो फेफड़ों के नीचे एक डायफ्राम मसल होता है जो सांस लेने में हेल्प करता है। ये अचानक से सिकुड़ना शुरू हो जाता है जिसकी वजह से आपका वोकल कॉर्ड बंद होता है और आपको हिक की आवाज़ आती है। आमतौर पर हिकअप खुद ही ठीक हो जाती है, लेकिन अगर नहीं ठीक हो रही तो आप अपने सांस को लंबे अरसे तक रोक सकते हैं या गहरा सांस ले सकते हैं या धीरे-धीरे से पानी पी सकते हैं। ये आमतौर पर होती क्यों है? ज़्यादा खाना खाने की वजह से या तीखा खाना खाने की वजह से या पानी ठंडा पीने की वजह से भी ऐसा हो सकता है। अगर आपकी हिकअप्स ठीक नहीं हो रहे तो आप अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें।